हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल स्माइल एंड मी। मैं आपका एक बार फिर स्वागत। आज का जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ मैं अपने हैंगिंग प्लांट जो कि लगाए हैं हमने बहुत ही छोटे छोटे पॉट में कलर करके। आप देख सकते हो इसमें जो है ये सकुलेंट प्लांट है, बट ये बेहद खूबसूरत लगता है। इसकी पूरी जो पत्तियाँ हैं वो बहुत बड़ी बड़ी हो जाती हैं, बहुत सुंदर हो जाती हैं, और ये जो छोटे छोटे पॉट हमने बनाए ये सारे भर जाएंगे। तो इसमें सबसे पहले हमने लगाया है हैंगिंग प्लांट, दूसरे में भी हमने वही लगाया था, और ये जो आपको दिख रहा है छोटी छोटी पत्तियों वाले ये है हैंगिंग प्लांट। ये पूरा इसको कवर करके नीचे लटक जाएंगे जो बेहद खूबसूरत लगते हैं। तो ये हमने एक रो ऐसे बनाई है बाहर अपने खिड़कियों पे, तो इस तरीके से आप भी इसको लगा सकते हैं। ये बहुत सुंदर लगते हैं और आप देख सकते हो इसमें जो हमने छोटे छोटे हैंगिंग प्लांट लगाए थे वो बहुत अच्छे तरीके से ग्रो हो रहे हैं। कोई भी प्लांट हमारा सूखा नहीं है। इसमें बस आप टाइम टाइम पर पानी डालते रहो, ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है क्योंकि इसमें जो ये पॉट है इसमें ड्रेनेज का कुछ भी नहीं है, तो पानी बाहर नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, ताकि अगर आप ज़्यादा पानी इसमें डाल दोगे तो फिर इसकी जड़ें ख़राब हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, इसमें जब आपको लगे कि इसकी मिट्टी बिल्कुल सूख चुकी है ऊपर से, तभी आप इसमें पानी दें। तो इस तरीके से ये सारे के सारे आसानी से ग्रो हो जाएंगे, और आप ऐसे ऐसे डिज़ाइन बनाकर आप अपने घर को बहुत अच्छे तरीके से डेकोरेट कर सकते हो। तब भी मैं आपके साथ इसको शेयर करूंगी जब ये पूरा का पूरा पॉट मेरा भर जाएगा इस ग्रीन कलर के प्लांट से जो हैंगिंग प्लांट मैंने इसमें लगाए हैं, तब भी मैं आपके साथ इसको शेयर करूंगी। उसके बाद ये बहुत सुंदर लगेगा, और इस तरीके से आप अपने घर में इसको बना सकते हो और अपने घर को बहुत सुंदर बना सकते हो। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएं, जो भी मैं नई नई वीडियो बनाऊँ वो आप तक पहुँच जाए। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।